हेलो गाइस। तो आज हम लोग आए हुए हैं मछली मारने गांव। अभी दिखाएंगे आप लोगों को। चलिए बने रहिए चैनल पे। दिखाते हैं आप लोगों को मछली। तालाब में मारेंगे अभी। अभी जा रहे हैं तालाब तरफ। अरे पकड़ो जाल। ए जाल पकड़ो जरा अभी। जाल पूरा भोरा में भरा हुआ है जाल। ये नीरज मछुआरा भाई। हम लोग मछुआरा गए इतना सारा। देखिए जा रहे तालाब की ओर।
Kadang bulok kan ante rumah dong gitu. Wanda kan aku kan aku deh. Orang. Ini jangan lupa. Sabemos qué hacer en esto. No, ni A los 14 los pollos hasta todo el día.